तो राम राम भाई आप सभी को। मेरा नाम जतिन है एंड मैं मैकबुक रिपेयर से रिलेटेड वीडियोज़ यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट पोस्ट करता हूँ और ट्राई करता हूँ कि हमारी जो रिपेयर कम्युनिटी है वो कुछ बेहतर सीख सके या फिर हम सब आपस में एक अच्छी कम्युनिटी बना सके ताकि लोग रिपेयर्स पे विश्वास दोबारा करने लगें। लोगों का विश्वास अब रिपेयर्स पे से एटलीस्ट काफ़ी कम हो गया है इन कम्पेयर टू पहले। जो चीज़ थी अब वो चीज़ मेरे को रिपेयर क्वालिटी में नहीं दिखती है कि हाँ लोग ऐसा रिपेयर नहीं करते हैं। तो आज हम केस कर रहे हैं, अपना केस कंटिन्यूएशन में है ये, ठीक है, पार्ट 2 है। इस पे डेटा रिकवरी केस था। तो फॉर एक्सपेरिमेंट पर्पस मैंने 2337 का जो लॉजिक बोर्ड है, एक सेकंड अभी आता हूँ सुनी के। डोनर सॉरी, ये मेरा क्या कहते हैं ट्रांसप्लांट जिस पे मेरे को करना था सीपीयू, वो बोर्ड है। तो इस वाले लॉजिक बोर्ड में मैंने सीपीयू एक प्लेस किया था जिसको मैंने मार्क किया था डी करके, इसकी देख सकते हैं इस वाले बोर्ड पे। एंड जब मैंने 2338 का सीपीयू मैंने मार्क किया आपका इस पे 2337 पे, तो बोर्ड मेरा डीएफई मोड में चला गया बिकॉज इसमें बोर्ड आईडी जो है वो 2337 के हिसाब से है एंड उसको मैंने छेड़खानी करनी थोड़ा समझदारी वाला काम नहीं समझा क्योंकि केस डेटा का है। तो उसके बाद मैंने फिर एक और 2338 का लॉजिक बोर्ड अरेंज करा। एक्चुअली हुआ क्या था, मेरे पास लॉजिक बोर्ड थे बट जो लास्ट स्टॉक मेरे पास बचा था उसके जब सीपीयू रिमूव कर रहा था उसका पीसीबी यहाँ से स्वलन हो गया था, मतलब फूल गया था। पीसीबी ने लेयर अपना उसमें पीसीबी की लेयर डैमेज हो गई थी। तो वो डीजे या फिर उतारने वाले के ऊपर बात नहीं होती है, एक्चुअली में होता क्या है वो पीसीबी के ऊपर बात होती है। और कई बार कई केसेस में कुछ लक की भी बात होती है। जैसे कि मैंने ये बोर्ड प्रिपेयर करना था, मेरे को इसको मैंने प्रिपेयर कर दिया था, लैंड रिमूव कर दिए थे इसके ऊपर से एंड ईप्रोम रिमूव कर दिया था, ईप्रोम दोनों रिमूव कर रखे थे, वाईफाई रिमूव कर दिया था, वाईफाई मॉड्यूल। बट जैसे ही मैंने सीपीयू इस पर से रिमूव करा इसको दोबारा से वो करने के लिए कहते हैं प्रिपेयर करने के लिए, तो मेरा पीसीबी यहाँ से देख सकते हैं ये पूरा फूल गया है। तो ऑब्वियसली मैं इस बोर्ड को तो अब डेटा रिकवरी के लिए यूज़ नहीं कर सकता था। अब ये डोनर बोर्ड की तरह ही यूज़ होगा। बट अब मैंने क्या करा इसमें, तो अब मैंने इसमें क्या कहा, ये सीपीयू अरेंज सॉरी दूसरा डोनर बोर्ड मैंने प्रिपेयर करा है जिस पे से मैंने तो जिस पे से क्या कहते हैं मैंने जो ओरिजिनल रैम इस पे जो नैंड लगी हुई थी मैंने वो रिमूव कर ली है। और वाईफाई इसका नहीं है बट बूटिंग के लिए वाईफाई रिक्वायर्ड होगा, तो मैंने वाईफाई किस का लगाया है। इसका जो ओरिजिनल वाईफाई था इस पेयर का ओरिजिनल वाईफाई डैमेज है, ठीक है, तो उसको तो मैं यूज़ नहीं कर सकता था। तो मैंने जो यूज़ कर सकता था मैंने यूज़ किया, दूसरा वाईफाई मैंने इसमें लगाया है। प्लस ईप्रोम ट्रांसप्लांट कर दी है, दोनों ईप्रोम इसी बोर्ड की हैं। और अब बस मेरा रहता है इसमें सीपीयू वापस लगाना। सीपीयू ऑलरेडी मैंने रिवॉल्व कर लिया है टाइम बचाने के लिए, ठीक है। सीपीयू अभी मेरे हिसाब से ओके है बिल्कुल, ठीक है। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, अब सीधा इस पे सीपीयू ही लगाना है और कुछ नहीं करना। तो बोर्ड मेरा ऑलरेडी क्लीन है, पीजी मशीन की हेल्प से मैं इस पे सीपीयू लगाऊंगा। कुछ लोग इसको M1 सीपीयू इस पे आपका प्री हीटर प्लस हॉटगन के साथ भी लगाते हैं, बट मैं प्रेफर करता हूँ बीजे के साथ ही क्योंकि काफ़ी सेफ होता है वो। हॉटगन से लगाना थोड़ा सा रिस्की रहता है, बट हाँ अगर आपके पास मशीन मतलब टूल्स की थोड़ी सी कमी है और आप टूल्स मतलब अवेलेबल नहीं है तो
बचा हुआ ऑप्शन वही होता है। ओके, अब बारी आती है हमारी सीपीयू लगाने की। इसमें सेम सीपीयू है, डी करके जो मैंने मार्क किया था। तो सीपीयू को बीजे पे मैं पेस्ट करके लाता हूँ, दोबारा से प्लेस करके लाता हूँ। ओके, तो सीपीयू हमारा प्लेस हो गया है। अब मैं ये देखना है कि क्या ये वर्क करेगा या नहीं करेगा। ये काम करे अपना। ओके, यहाँ पर भी कुछ गलती हुई है हमसे। यहाँ का तो कैप्स मैं चेक कर लेता हूँ पहले, पावर लगाने से पहले। आई होप कोई कॉमन लाइन हो जिनको मैं एज इट इज छोड़ सकूँ। ओके, इनको तो मुझे ठीक से करके लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि ये नैंड की पावर लाइन है।
अबे एक कहाँ गया? भूल गया। BDCP और एक ये कैप्स लगाने तो ज़रूरी नहीं है ये वाले, क्योंकि काफ़ी सारे कॉमन कैप्स हैं यहाँ पर ऑलरेडी। के आसपास में काम करना तो थोड़ा सा अवॉइड करूँगा यहाँ पर। ओके यहाँ पर कोई गड़बड़ी ना हुई हो। ये तो ठीक लग रहा है। कहीं भी मुझे बेसिक नहीं दिख रही है। बेसिक पावर सप्लाई चेक करते हैं सारी। ओके 1.25 1.6 ओके। NAND 2.1 किलो ओम्स। PST तो ठीक ही होगी ऑब्वियसली 0.6। ये है हमारा SRAM 20 ओम्स। अभी बोर्ड गर्म है 50 तक जाएगा। ओके अभी बढ़ ही रहा है ये धीरे धीरे। इसके बाद हम चेक कर सकते हैं ये वाला पॉइंट। ये SME है 26 to 70। लेट्स चेक GPU अवेक। GPU अवेक थोड़ा सा कम है अभी। VT 9.2 ओके 45 106 10 ohms। वैल्यू थोड़ी सी कम आएगी क्योंकि अभी ऑब्वियसली अभी बोर्ड अभी काफ़ी गर्म है। ठीक है अभी भी कोई भी पावर लाइन अभी तक मेरी शॉर्टेड तो एटलीस्ट, तो ये एक अच्छा साइन है। बोर्ड को थोड़ा सा ठंडा करते हैं। और मैं इसमें आपको इसका पावर कंजप्शन दिखाता हूँ अभी। तो इसका पावर कंजप्शन आपके सामने आता है अभी। Three, 2, 1. 19 volts. Let's see if it boots. अभी तक कोई भी क्रैशिंग नहीं हुई है। ठीक है
ओके ओके, ठीक है, बूटिंग करंट है हमारा। तो ये आपका सक्सेसफुल रिपेयर अटेम्प्ट रहा पूरा। ऑलराइट, तो अगर मैं अब इसमें जल्दी से मशीन में हुकअप करता हूँ, मैं ऑब्वियसली वाली मशीन तो यूज़ नहीं कर सकता क्योंकि उसमें पूरा ही लिक्विड डैमेज बहुत ज़्यादा था, सीवियर केस था वो। तो उस मशीन को यूज़ ना करके मैं कोई और मशीन में इसको लगाऊंगा। बट एक्सपेरिमेंट के लिए मैंने इस पे आपका क्या कहते हैं 2337 पे जब ये सेम सीपीयू एंड सारी चीज़ें लगाई थी, तो बोर्ड मेरा ऑब्वियसली इस सीपीयू को M1 एयर की तरह इसको ट्रीट कर रहा था। मतलब सेम सीपीयू आपका प्रो में मैकबुक प्रो दिखाता है एंड बोर्ड आईडी की वजह से वो उसको दूसरी मशीन के अंदर आपका वो दिखाता है, क्या कहते हैं उसको, एयर दिखाता है। तो इस चीज़ से हम थोड़ा सा आइडिया लगा सकते हैं कि मे बी सीपीयू जो परफॉर्मेंस है लिमिट करी गई है, सेम सीपीयू है वेफर के नीचे, और सीपीयू परफॉर्मेंस जो है लिमिट करी गई है आपका बोर्ड आईडी की वजह से। वो भी एक एक्सपेरिमेंट रहेगा मेरा, ताकि उसको भी मैं थोड़ा सा करके देख सकूं। लेकिन ये क्योंकि डेटा रिकवरी केस था और मेरे पास लॉजिक बोर्ड उस टाइम पर नहीं था, इस वजह से मैंने उसको परफॉर्म किया था जस्ट इन केस, क्या पता वो एज अ प्रो दिखाकर ही उसको चला है। क्योंकि डेटा जो सीपीयू का होता है वो ईप्रोम के हिसाब से चलता है, बेस चलता है। मेरे हिसाब से तो वो उसमें भी 20 वोल्ट पास करने चाहिए थे, बूटिंग होनी चाहिए थी, बट मेरा 2337 में वो आपका उसमें चला जाता है, डीएफयू स्टेट में चला जाता है। ओके, सारी चीज़ें कनेक्टेड हैं, कुछ भी कनेक्ट कर देते हैं। Connect 5 volts, एप्पल लोगो तो इस बार स्टार्ट हो गया है। लेट्स सी बूट स्क्रीन तक जाता है या नहीं जाता। रिकवरी स्टेट, ओके हमारे पास यूज़र तो आ रहा है, रिकॉग्नाइज हो रही है, इसमें रिस्टार्ट करा है, रिकवरी से एग्जिट होता है या फिर वापस रिकवरी में जाता है, वो देखने वाली बात होगी हमारी। एप्पल चाहें नॉर्मल बूटिंग हो रही है। ओके, बूटिंग कंप्लीट हुई, तो बूटिंग 1 2 3 4
ओके, तो सक्सेसफुल रिकवरी तो रही, ठीक है। तो अब बस कस्टमर को उसका डेटा चाहिए, मशीन उनको रिक्वायर्ड नहीं है क्योंकि मशीन ऑलरेडी नॉन फंक्शनल स्टेट में जा चुकी है। पैनल भी आपका डैमेज है, उसके अंदर पूरे पैनल पे लिक्विड है, कीबोर्ड, ट्रैक पैड। प्रैक्टिकली उसको रिपेयर करना तो सही नहीं है, तो कस्टमर इसमें से डेटा बस एक्सट्रैक्ट करेंगे अपना, और हम उनको मशीन उनकी और बोर्ड एज इट इज़ वापस कर देंगे। क्योंकि उस मशीन को प्रैक्टिकली अगर मैं सोचूं कि उसको रिपेयर करूं, काम किया जाए, और तो वो क्लोज टू आ जाएगा उसका कॉस्टिंग की। इससे बढ़िया आप सेम मॉडल या फिर न्यूअर मॉडल सेकेंड हैंड या फिर यूज मार्केट में से ले लें, तो वो ज़्यादा बेटर है बजाय कि उसको रिपेयर करने के लिए। उसको रिपेयर करने का सिर्फ एक ही तुक बनता था, जो कि आपका डेटा, और डेटा रिकवर हो चुका है, इसमें लॉगिन आ चुका है। एंड टू बी श्योर कि आपको क्लियर रहे कि वही सीपीयू है, तो आप चेक कर सकते हैं, सेम डी वाला निशान, ठीक है, जो कि मैंने 2337 पे लगाया था, डेटा रिकवरी के लिए लगाया था वैसे तो, बट वो सक्सेसफुल अटेम्प्ट नहीं था। और डजंट मीन कि उससे कुछ एक्सपेरिमेंट हमारा प्रूफ नहीं होता है, आगे उस पर भी कुछ करेंगे। स्वैप करना हो हमें M1 और M1 एयर में, M1 प्रो में और एयर का हमें सीपीयू स्वैप करना है, तो वो ट्राई कर सकते हैं आगे, क्योंकि उसमें फिर शायद से मेरे को उसको DFU रिस्टोर करके देखना पड़ता। मे बी DFU रिस्टोर उसमें सक्सेस हो जाता, 99% चांसेस DFU रिस्टोर सक्सेस हो जाता। तो वो करेंगे हम किसी और वीडियो में। अभी के लिए तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। दोनों वीडियोस मैंने अपलोड कर दी हैं, ये पार्ट 2 है, वो पार्ट 1 था, ठीक है। ये कंपेरेटिवली शॉर्टर वर्जन है, उसमें पूरा प्रोसेस मैंने दिखाया है कैसे सीपीयू रिवॉल्व करा है, बट थोड़ा ब्रीफ में समझाने के लिए इसमें ऑलरेडी मैंने सारे काम कर रखे थे, एंड लास्ट में बस मैंने इसमें सीपीयू ही लगाया है। ओके, तो आपसे मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है ऐसी, तो प्लीज़ अपने थॉट्स और जो भी आपको फीडबैक देना है वो कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। एंड आप हमारी कम्युनिटी ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उससे डायरेक्ट हैं ट्रेनिंग के रिगार्डिंग, पार्ट्स के रिगार्डिंग, तो आप मुझे सीधा व्हाट्सएप मैसेज या टेलीग्राम के थ्रू बात कर सकते हैं। उस पर नंबर मेरा स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। ओके, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।